अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये जी कल कंक्रीट जो हुई थी चेक करते हैं क्या पोजीशन है। रात को हमने कंक्रीट कर ली थी तो हाँ जी ये बीम जो है ना बाउंड्री वाल के बीम के पूरे जो है ना कंक्रीट हो गई थी। अभी खुश्क नहीं हुई, असल में ठंड है। तो चलते हैं दूसरी तरफ, ये टैंक की तरफ चलते हैं। हाँ टैंक भी जो है ना चेक कर लेते हैं। हाँ टैंक जो है ना लेकिन है मतलब खुश्क नहीं हुआ है। अच्छा दूसरी बाउंड्री वाल का बीम, ये भी बाउंड्री वाल का बीम है पूरा जो है ना डल गया था। चले जी आगे चल के देखते हैं। ये जो टैंक है देखें जी, अल्हम्दुलिल्लाह रात को भराई हो गई थी। अंदर चलते हैं जी। छत हमारी मेरे हाल में पूरी खुल गई है, उसको थोड़ा चेक कर लेते हैं कि छत की क्या पोजीशन है, कैसे निकली है छत। ज़बरदस्त होगी निकली, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। और इधर भी ज़बरदस्त निकली है, वाह ज़बरदस्त खेली। ये दूसरा बेडरूम है, बड़ा वाला बेडरूम है जी, ज़बरदस्त। ये जनाब ये किचन है, ज़बरदस्त बड़ा किचन है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये लॉन्ड्री है जी, और छत बहुत ज़बरदस्त निकले है जी, ज़बरदस्त। अच्छा जी ये आगे चलते हैं जी। आगे ये वाला ये डबल बेडरूम है जी। अच्छा इस बेडरूम में हमने डबल जो है दीवार लगाई है और दरमियान में शीट लगाई है, जो है ना वो आपको जो है ना आवाज़ जो है ना वो अंदर नहीं जाती। अच्छा ऊपर चले, ऊपर आ गए जी। आपको चुनाई नज़र आती होगी, माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त चुनाई लगाई है अच्छी साफ़ सुथरी करके ना। तो काम आपने देख लिया है। ये 8 फुट पर इंशाल्लाह पहुंचने वाले हैं। तो बीम कड़े हो गए थे कल अल्हम्दुलिल्लाह, तो उसकी जो है ना आज जो है ना शटिंग स्टार्ट हो जाएगी। हाँ जी ज़बरदस्त ज़बरदस्त। अच्छा ज़बरदस्त, ये लगे हुए हैं जी मिस्त्री। और